After repeated complaints before the administration for road construction yielded no results, villagers of Pegarapada Panchayat under Kendrapara district took up the matter into their own hands. Here, the village Sarpanch along with the ward members can be seen visiting door to door and begging money for the purpose of road construction. They have alleged that the district administration has turned a deaf ear to their grievances, which has forced them to take such a step. प्रत्येक समस्या गोटी गोटी करके एप्लिकेशन माध्यम वीडियो को निजे पर्सनाली जाएंगे सब समस्या कही किंतु कौन समस्या आज पर्यंत समस्या समाधान है नहीं। सबुठ बड़ समस्या दीर्घ 6 मास है पानी जमी रोचे जहाँफल विभिन्न समस्या सम्मुखीन होती मो पंचायतवासी। शेष में मु कलेक्टर सार पाखक भी जाइली। कलेक्टर सार निर्देश अनुसार ब्लॉक प्रशासन परमिशन देले पुणी से परमिशन को खारिज कले। तो से बाध्य हेली जदि आज ये स्टेपटा न नहीं था तो जितेबाला मोर 1 नंबर 5 नंबर वार्ड सदस्य मैंने जो रोगर आक्रांत होता से प्रशासन दायी होता कि तो से पदक्षेप नेबा को बाध्य हेली। Meanwhile, responding to the matter, the district magistrate ensured execution of the road construction work at the earliest. भिक्षावृत्ति कर किसी आवश्यकता ना कारण पंचायत रे आपनकर टायर्ड अनटायर्ड सबू फंड आसूची 249 पंचायत रे सब प्रकार डेवलपमेंट काम होची। तो भिक्षावृत्ति कर किसी आवश्यकता नहीं किंतु कौन पंचायत रे काम को एक्जिक्यूट करने आपनकर ग्राम सभा एवं सब वार्ड मेंबर नायब सरपंच एवं सरपंच समस्तंकर सहमति रे एक्शन प्लान खसड़ा प्रिपेयर करा जाए। भिक्षावृत्ति करिकी आपण 50 टंका 100 टंका रे तो रोड हबनी तेणुक आपंकर जो कन्वर्जेन्स मोड रे पड़े तेणु से वीडियो को भी इंस्ट्रक्शन दिखाई आप जो गोर्दिटा काम जोटा अच्छी सेटार एस्टिमेट आमर करेंगे। एस्टिमेट करला परे पंचायत फंड सहित पंचायत समिति और जिला परिषद जो फंड दरकार पड़ो मिसेला आम ग्राम सभा पास समस्त सहमति है एक्जिक्यूट करा। Bureau Report, OTV News.